मेरा नाम टिंकू हाजरा। আমরা দৃষ্টিহীন, উই আর ব্লাইন্ড। আমাদের প্রজেক্টের নাম फोटोग्राफी वर्कशॉप। हम नहीं देखा लाइट माने हाउ टू माने व्हाट इज लाइट आई डोंट नो एक्चुअली। सपोज माने कोई पर्सन का मैं फोटो खींच रहा हूँ बट आई माने कैन नॉट अंडरस्टैंड माने इसका मुख है ना, जब ये है ना फेस है ना, फेस किधर में है और माने माने इसका क्या क्या माने हाउ कैन आई अंडरस्टैंड। আমি জন্মানোর পর 3 বছর বয়সে আমার টাইফয়েড জ্বর হয়েছিল, তখন আমি ব্লাইন্ড হয়ে যাই। सपने जो जो देखे सभी ब्लाइंड लेकिन नींद है ना, सब तो नींद में डूब जाए तो तब भी सपना होगा। सपने को कोई आँख नहीं खोल सकती। वो कोई आवाज़ तो नहीं दिया तो मेरे को अनुमान कैसे लगा पर जो वो है कि नहीं। দোলানো পৌষ ফাগুনের পালা, ইয়ারি মধ্যে চিরজীবন বইব গানের ডালা। কান্না হাসি দোলানো পৌষ ফাগুনের পালা, তারই মধ্যে চিরজীবন বইব গানের ডালা। many kind of birds sound, many kind of bird sounds already I have heard, and many जो बास है ना, बास लॉरी और मोटरसाइकिल और some प्रेशर कुकर्स जो आवाज़ है ना वो मैं तो वही सुना और नथिंग। জলের আওয়াজ, তারপর বাচ্চার কান্নার আওয়াজ, তারপর রিক্সা যাওয়ার হর্নের আওয়াজ, রিক্সার আওয়াজ, ম্যাম প্রেজেন্ট করাচ্ছেন তার আওয়াজ, প্রেসার কুকারের একটা সিটির শব্দ, আর পাখি ডাকছে তাদের শব্দ, মানুষ যাতায়াত করছে তাদের জুতোর শব্দ। When I get up, at first I listen the sound of talking watch, then sound of fan and walking sound, step of the sea and call sound of the etc. ये फोटोग्राफी क्या है? फोटोग्राफी एक्चुअली मैम when we celebrate some festivals like birthday maybe birthday or everything, we give many kinds of photos, okay, by camera, and you're just making them understand that yes, you may not have sight but it is possible for you to do that. This is good. That is one type of art. तस्वीर जो काटिंग है वही काटिंग को भी मैं फोटोग्राफी बोल रहा है, लेकिन और कोई याद नहीं आ रही है। As we are sightless, we have to touch anything, okay, for identifying. So if we don't touch anything, we cannot understand that what is this, okay. Suppose ये जो वॉल है ना, ये वॉल तो हम एक्चुअली आई हैव अंडरस्टूड दैट दिस इज अ वॉल आफ्टर टचिंग दिस।
if we can learn it perfectly, we will be very glad. Actually, I cannot feel that how can I see the light. Okay, yeah, actually I cannot understand. Just see, most of the people they think that without sight, so many things cannot be possible. Even if I say about photography without sight, I think 100% people will say it's impossible. 100% people will say impossible. सीधा है। হয় না, হ্যাঁ হয়েছে হয়েছে। হ্যাঁ, আমার প্রথমবার করে আমার মনে হচ্ছে যে মানে এগুলো তুলেই যাই, মানে ক্যামেরা মানে সবসময় হাতে নিতে ইচ্ছা করছে এখন ক্লিক করে। হ্যাঁ, খুব ভালো লাগলো, আর তুলতে পারছি, মানে ব্লাইন্ড হয়ে মানে ফটো তুলতে পারছি সবার, এটা খুব মানে আমি আশাই করতে পারিনি। जब कैमरा हाथ पर आए तो ऐसा मन भर गए और कुछ नहीं। बहुत अच्छा। I am very glad to get a camera in my hand as a blind person. डिजिटल कैमरा ये भी पहला बहुत अच्छा लग रहा है। जब मैं घर जाऊंगा, हमारा फ्रेंड और जो परिवार है ना, फैमिली है ना, उसको मैं मैंने दिखाऊंगा, सबको फोटो मैं खींच लूंगा। मेरा पेरेंट्स और मेरा फैमिली विल बी puzzled if I can keep their photos. আমার হিয়ার মাঝে লুকিয়েছিলে, দেখতে আমি পাইনি তোমায়, দেখতে আমি পাইনি। আমার হিয়ার মাঝে লুকিয়েছিলে, বাহির পানে চোখ মেলেছি, বাহির পানে আমার হৃদয় পানে চাইনি, আমার হিয়ার মাঝে লুকিয়েছিলে, দেখতে আমি পাইনি তোমায়, দেখতে আমি পাইনি। আমার সকল ভালোবাসার সকল আঘাত সকল আশায় আমার
সকল ভালোবাসায় সকল আঘাত সকল আশায় তুমি ছিলে আমার কাছে তুমি ছিলে আমি তোমার কাছে যাইনি আমার হিয়ার মাঝে লুকিয়েছিলে দেখতে আমি পাইনি তোমায় দেখতে আমি পাইনি আমার ক্রিকেट खेलते ভালোবাসি খেলাটা ভালো লাগে দেখতেও ভালোবাসি एक छोटा सा गांव ने जन्म लिया, उसका नाम है पंडुआ, हुगली जिलार अंतर्गत कि मेरा बचपन काटे हैं क्या खेल धूल कर, तो लेकिन 8 साल हुए तो मेरा डंडा गोली है ना, डंडा गोली खेल रहे, वो डंडा गोली से मेरा एक आँख चल गए, तब दोनों आँख ही पूरा बंद है। It is fast okay in my life, so मैं बहुत खुश हूँ और ज़्यादा प्रैक्टिस करना पड़ेगा ओके, तब हम तो चुस्त हो जाएगा ये कैमरा पे। आज तो समटाइम तो एक्चुअली आज आई वाज फीलिंग एक्चुअली आई वाज बीइंग नर्वस ओके, सो माय हैंड वाज शेकिंग समटाइम और कुछ नहीं। कोई काम भी मुश्किल भी नहीं है, जॉब कोई काम को इजी करके लेगा तो इजी हो जाएगा, कोई काम को कठिन करके लेगा तो कठिन हो जाएगा। एक काम भी सब काम भी प्रैक्टिस को ऊपर निर्भर किया। মন্দিরের ভেতর ঘন্টার আওয়াজ শুনে আমি ছবি তুলেছি, স্পর্শ মানে স্মেল আওয়াজ এই সমস্ত অনুমান করে ফটো তুলছি, এগুলো খুব আমার ভালো লাগছে। এগুলো আবার কখনো কখনো लेट हो যাচ্ছে। हम लोग ट्राई करेंगे तो बहुत ही सब काम हम सब लोग करते रहे और करेंगे। दीदी ने बताया दुलाल भैया को मैं ब्लाइंड क्या नॉन ब्लाइंड ये भी होना, मैं एक दिमाग में रखना है हम एक फोटोग्राफ ऐसा भी रहे। और दादा ने मिलन में बताया कि कैमरा भी तुम प्यार करो, तो कैमरा भी तुम प्यार करे तो कैमरा भी तुमको प्यार करे। मैंने व्हेन हम लोग फोटो खींचा था ना वो मंदिर और मंदिर का चार माने अराउंड द मंदिर की एक्चुअली अराउंड द टेम्पल, द टाइम we did not feel or did not think that we are blind.
But one day I saw a dream. Okay, that time I used, okay, there I used a bicycle. খুব ভালো লাগছে আমার মানে ফটো তুলতে এবং রানিং গাড়ি को फोटो में तुला था आवाज़ सुनकर। जो दृश्य हमारा मन में होगा वही उसका फोटो हम खींचते हैं। रास्ता, रोड, दुकान, साइकिल, गाड़ी, एकाधिक नारी पुरुष, हाँ छोटो बच्चा, मंदिर, गाछपाला प्रभृति। ক্যামেরা নিয়ে ঘুরলে হচ্ছে আমি সমস্ত জিনিস দেখতে পারবো, দেখে আমি নিজে চুজ করে আমি নিজে আমার যেটা ভালো লাগবে সেটা তুলতে পারবো। আর ক্যামেরা ছাড়া ঘুরলে কি, ক্যামেরা ছাড়া ঘুরলে যেটা আমি আমার ভালো লাগবে চোখে আমি বুঝতে পারবো, কিন্তু আমি কাউকে শেয়ার করতে পারবো না যেটা কি জিনিস আমি দেখেছি এটা কাউকে শেয়ার করতে পারবে না। এসব ছবি তোলার পরেও আমার পুরোপুরি মন ভরেনি। कैमरा हमको पास एक यंत्र भी नहीं है, मेरा एक ऑर्गन्स भी है। क्योंकि मैं देख नहीं सकती कि अनुमान की बहुत अच्छा होता है। यही मेरा फोटोग्राफ। कैमरा छोड़कर हम लोग जब घूमते हैं तो पिक्चर है, फोटो नहीं, सब अनुभव है, तो कम है। और फोटो खींचा तो क्या दृश्य भी मेरा पास वापस आ जाए। When I kept any photo in camera, that time I thought that is it straight or not. I think that I am seeing dream now to get a camera in my hand. Okay. माने एक्चुअली सर हम तो सोच रहे हैं that is ख्वाब अभी। Suppose I am moving a beautiful place where I am watching some beautiful sights. If I use camera, I can keep some sights and I can show my friends this. How beautiful is this? और मैं देख नहीं सकती तब क्या मैं फोटो खींचती है। এতটাই ভালো লেগেছিল যে মনে হচ্ছিল যেন 3
ঘন্টার জন্য ভগবান আমাকে দৃষ্টি উপহার দিয়েছিল अंजन इतना अच्छा लगा okay that God gave me actually God has taken okay blindness from me. मन कर रहा है कि वो खींचते रहो फोटो खींचे सब